इंसानों द्वारा बनाई गई वाइन टरबाइन से हर साल लगभग 7 लाख बर्ड्स मारी जाती है। और अगर तो इंसानों ने इन बर्ड्स को बचाने का कोई तरीका नहीं निकाला तो ये हाई चांस है कि आने वाले टाइम में भूखमरी भी आ सकती है। दरअसल बात ये है कि इन बड़े बड़े ब्लेड्स के चलते बर्ड्स को अंदाजा नहीं लग पाता कि ये डेंजरस होगा और इसलिए वो इसके आसपास उड़ने लगती है, जिसका रिजल्ट ये होता है कि वो मारी जाती है। और साइंटिस्ट ने देखा है कि वाइन टरबाइन से ज्यादातर मौत फौरी बैट्स की हो रही है और ये बहुत चिंता की बात है, क्योंकि ये बैट्स रात में खेतों में जाती है और इंसेक्ट्स को खाती है, जिससे फसल अच्छे उगते हैं। बट यही खत्म हो जाएंगी तो क्या होगा सोच लो।